तो गाइस कैसे हैं आप लोग। आई होप सभी अच्छे होंगे भाई। तो यार आज आलू खुद रहा है और बढ़िया अच्छी क्वांटिटी में निकल रहा है आलू भी। बढ़िया लाल कलर है, आपको दिखाते हैं कुछ। और ये देखो गाइस, तो बढ़िया मस्त है। और पीछे सब लोग बीन रहे हैं भाई, ये देखो। तो यार अब कल भाई लेके जाएंगे वहाँ स्टोर। तो यार आपको पूरी प्रोसेस दिखाएंगे।